आज हम कहाँ जा रहे हैं? आज हम दोबारा मेले में जाएंगे ना। अच्छा मेले में। इस बार मैं तैयार हूँ, इस बार मैं सारे झूले झूल लूंगा। अच्छा पिछली बार तो झूला नहीं गया था, रो रहा था। हाँ अब देखियो, अब मैं तैयार हूँ, देखियो जाके। ठीक है देख लूंगी। ओह यहाँ तो आज शॉपिंग का इतना सारा सामान भी लगा हुआ है, पिछली बार तो नहीं था। हाँ यार सही करिए, आप ना नई फ्लाइट के लिए यहाँ से बहुत सारा सामान ले लेंगे। ठीक है पर अभी ना झूले पे चलते हैं वरना वो बंद हो जाएगा। हाँ झूले पे ना, हाँ चलते हैं। क्या हुआ, डर गया क्या? अरे ये वाला झूल तो लिया, कितनी बार झुलाएगी? हाँ हाँ अब ये नहीं, वो झूलना, आजा। अच्छा अच्छा ट्रेन वाला ना, ठीक है ठीक है। नहीं नहीं ये ट्रेन वाला नहीं, पीछे ड्रैगन वाला। यार एक काम करते हैं, पहले ट्रेन वाला झूलते हैं, ड्रैगन वाला बाद में झूल लेंगे। चल ठीक है पहले ट्रेन वाला ही झूल लेते हैं फिर तेरी तसल्ली के लिए। चल आजा, पहले ट्रेन वाला झूलते हैं, स्टार्ट होने वाले, आजा आजा आजा। डरपोक सा। गाइस नेक्स्ट पार्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।